बातम्यामध्ये सदैव अग्रस्थानी आणि महाराष्ट्रातही नंबर वन आपण पाहत आहात महाराष्ट्र न्यूज वन अल्पसंख्याक समाजाच्या सामाजिक शैक्षणिक सुविधा त्वरित सोडवा वंचित बहुजन आघाडीच्या वतीने नगराध्यक्षांना निवेदन वंचित बहुजन आघाडीच्या सहा नगरसेवकांच्या वतीने नगराध्यक्ष हर्षल साबळे यांना दिनांक तीन फेब्रुवारी रोजी निवेदन सादर करण्यात आले निवेदनात पुढे म्हटले आहे की जुनी वस्ती भागातील मुस्लिम स्मशानभूमी लगत असल्या रोडच्या बाजूने खड्ड्यात घाण कचरा टाकण्यात येत असून सदर घाणीमुळे रस्त्यावर सर्वत्र दुर्गंधी पसरत आहे या रोडने येजा करणे सुद्धा कठीण झाले आहे चिंधीतलाव चौक येथील अब्दुल अकिल महिसावाले यांच्या घराजवळ मुस्लिम समाज सभागृह करिता राखीव जागेत विकास फंडातून सार्वजनिक सभागृह बांधण्यात यावे स्टेशन विभाग परिसरातील जे बी हिंदी शाळांमध्ये सध्या उर्दू माध्यमाच्या हायस्कूल व कनिष्ठ महाविद्यालय आहे सदर शाळा महाविद्यालय जुनी वस्ती येथे स्थलांतरित करावी जुनी वस्ती भागातील गुलाम नबी आझाद शाळेजवळील तलावाचे बांधकाम करण्यात आले असून त्या ठिकाणी सार्वजनिक बगीचा उभारण्यात आला आहे त्या बगीचाला भारतरत्न डॉक्टर जे अब्दुल कलाम यांचे नाव देण्यात यावे मोहम्मदया प्लॉट चौक पासून ते आसरा रोड लगत जुन्या घरकुल पर्यंत स्ट्रीट लाईट लावावे या सर्व मागण्या त्वरित पूर्ण कराव्यात पूर्ण न झाल्यास लोकशाही मार्गाने रस्त्यावर उतरून जन आंदोलन करू असे यावेळी निवेदनात नमूद केले आहे यावेळी नगरसेवक गटनेता तस्वर खान तस्लीम खान नगरसेविका सुनंदा नंदू सोळंके नगरसेविका कुरेशी शमीम बानो अ रफिक नगरसेवक अ बाकी अ अजेज नगरसेवक निजामुद्दीन इस्लामुद्दीन ललकार नगरसेविका फैमी दाबी पटेल वंचित आघाडी शहर उपाध्यक्ष प्रशांत प्रशांत सोळंके सचिव महासचिव करण वानखडे कोषाध्यक्ष सागर चावरे माजी नगरसेवक रफीक कुरेशी अशा समाजसेवक सद्दाम पटेल आदी उपस्थित होते महाराष्ट्र युजवन करिता मुख्य संपादक इस्माइल शेख सहप्रतिनिधी मोहम्मद शब्बीर मूर्तीजापूर अभी बीच में एक वीडियो चला कि जो नाले का घान उठा के ठेकेदार ने जो ट्रैक्टर वाला था उसने उधर ले जाके के रोड पे डाला तो उससे जो हमारे विरोधी लोगों ने ये अफवाह फैलाए क्या भाई इससे धार्मिक भावना थी? दुखी करके हिंदू मुस्लिम के हिसाब से बात किए वीडियो डाले उन्होंने लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी जो नाला है वो भी मुस्लिमों के घर के सामने था जो जिन्होंने उठा कर लेके गए ट्रैक्टर वाला वो भी मुस्लिम था वहाँ पर जो डाला उसने ट्रैक्टर वाले ने वो भी मुस्लिम का घर था तो लेकिन वो बोलने वालों ने उसको दूसरा तेड़ निर्माण करने की कोशिश की इसलिए उसके हिसाब से हमने आज जो निवेदन दिए कि भाई वो जो वहाँ पर गंदगी है दस साल से हाथे रोड से आने जाने वालों को त्रास होता बल्कि लोगों को ऐसा कपड़ा बांध के जाना पड़ता रास्ते बंद कर दिए कई लोगों ने इसलिए उसका धरतीकरण करना चाहिए वहाँ पर साफ सफाई रहना चाहिए इसके लिए एक निवेदन दिए हमने और वो दूसरी मुद्दा ये था कि जो शादी खाना है इसके पहले एक करोड़ बीस लाख रुपए शादी खाने के लिए आए थे वो जो तालाब परिसर है वहाँ पर अब्दुल वकील उनके घर के सामने वो क्षेत्रफल है उनका एस्टिमेट भी तैयार हुआ था लेकिन वो दूसरे तरफ फंड उन्होंने कर दिए समझ लो इधर उधर आधे इधर आधे उधर करके वो काम पेंडिंग रहा हमारा वो भी है कि वो काम डबल जो भी एस्टीमेट बना के वो काम किया जाए क्योंकि जो गरीबों की जो शादियाँ तो वो उनको आसानी पैदा हो तीसरा मुद्दा ये है कि जेबी हिंदी हाई स्कूल जो है वहाँ पर बच्चों की जो क्या है वो दिन पर दिन कम हो रही बंद होने के कगार पर है क्योंकि उधर जो है अल्पसंख्यक के बच्चे नहीं जाते इसलिए जूनी बस्ती में बहुत सी जगह है तो अगर इधर वो जे बी हिंदी स्कूल लाई गई तो यहाँ पर उसकी पट संख्या भी बढ़ेगी और स्कूल का मैार भी बेहतर होगा बच्चों को तालीम भी मिलेगी ये चाहे और कुछ मुद्दे हमारे जो है निवेदन में दिए वहाँ आज पेश किए उसकी प्रति जो है तो शासन को भी भेजे आज मूर्तियापुर नगर पालिका में नगर अध्यक्ष को हमने निवेदन दिए वंचित भोजन आघाड़ी की तरफ से वंचित भोजन आघाड़ी के नगर सेवक और गठ नेता शहराध्यक्ष सभी शहर के पदाधिकारी वहाँ मौजूद थे उसमें जो मूर्तियापुर में एक चिंती तलाब करके इलाका है वहाँ सुंदरीकरण हुआ उसकी मांग करें नगर अध्यक्ष को कि भाई इसको ए अब्दुल कलाम का नाम दिया जाए और दूसरा दु, दु, देवरण रोड के पास से हमें अपने कब्रस्त लगो स्ट लाइट की खंभे लगे हो तो उस पर लाइट चालू करें ये निवेदन दिए उनको और ये निवेदन पे हमारी इससे अपेक्षा है कि वो जल्द से जल्द काम करेंगे अगर काम नहीं करते वंचित भोजन गाड़ी की तरफ से हमको जो भी धरने आंदोलन करना है मुश्किल उसके लिए तैयार है प्रभाग क्रमांक दो मधिल जो ओपन स्पेस आहे जिथे चिंदी तलाव आधी होता जिथे आता हे समजा बांधकाम झालेलं आहे हा परिसर स्वच्छ राहण्यासाठी आणि ह्या परिसराला भारतरत्न डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम यांचं नाव देण्यात यावं अशी मी वंचित बहुजन आघाडीतर्फे मागणी करतो या बातमीचा व्हिडिओ तुम्हाला आवडला असल्यास व्हिडिओला लाईक ला करा शेअर करा आणि महाराष्ट्र न्यूज वन या चॅनलला ला सबस्क्राईब करा धन्यवाद